मालदीव्स के लिए कुछ वैकेंसीज हैं। सैलरीज हमने यहाँ पर यूएस डॉलर में मेंशन किया है। मैं डेजिग्नेशंस को रीड आउट कर देता हूँ। सैलरीज यहाँ पर काफ़ी अच्छी हैं। MEP इंजीनियर, प्लम्बिंग सुपरवाइजर, AC डक्ट फैब्रिकेशन एंड AC डिज़ाइन, राइट। AC डिज़ाइन हमें टेक ड्राफ्ट्समैन चाहिए। फूड यहाँ पर प्रोवाइडेड है, अकोमोडेशन यहाँ पर प्रोवाइडेड है। 8 आवर्स ड्यूटी के हिसाब से हमने आपको सैलरी बताया है। जेन्युइन वर्क वीज़ा पर ही आप लोग माइग्रेट करेंगे। और डिटेल्स के लिए वर्किंग आवर्स में डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर्स पर आप कॉल करें। थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट।